हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू और न्यू वीडियो। और आज के इस वीडियो में आप देख सकते हैं, आप लोगों के लिए मैं लाया हूँ ये सिरप्स। जो देख सकते हैं 5 सिरप हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हैं अगर आपको खांसी जैसी प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं वन बाय वन करके एक एक सिरप का रिव्यू करूँगा। तो कौन बेस्ट सिरप है ये मैं वीडियो के लास्ट में बताऊँगा। तो वीडियो को पूरा देखें, और वीडियो अगर अच्छी लगे दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मेडिसिन से रिलेटेड रिव्यूज़ और मेडिसिनल प्रोडक्ट्स की जानकारी मैं आपके लिए लाता रहता हूँ इस चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से, और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो में हम लोग आ चुके हैं, और पहला जो सिरप है वो जेडेक्स नाम से सिरप है दोस्तों। तो अगर मैं इस सिरप की बात करूं तो इसमें होता है डेक्स्ट्रोमॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफिनरमीन मेलिएट। तो इसमें 2 तरीके की कॉम्पोजिशन देखने को मिलती है, और ये आपको सभी नज़दीकी मेडिकल स्टोर्स पे देखने को मिल जाएगा, जिसको कि मैन्युफैक्चर करते हैं डॉक्टर रेड्डी वाले। तो दोस्तों इस सिरप की बात करें तो इसका जो काम होता है वो सूखी खांसी अगर आ रही है किसी भी पर्सन को, तो इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं आप। और ये 100 ml की ड्रॉप आती है। और मैं डोजेस जो है, डोजेस कैसे आपको इन सिरप्स को लेना है ये मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसकी एमआरपी की बात करें तो ये आपको देखने को मिलता है 158 रुपीज़ की एमआरपी पे। तो बेस्ट सिरप है, ग्रीन कलर की फॉर्म में आपको ये देखने को मिलेगा, जिसका नाम है जेडेक्स सिरप। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं दूसरे सिरप की ओर। तो वीडियो में बने रहें दोस्तों। अब जो सिरप का मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ वो है हमारे पास कोडी स्टार डीएक्स। तो ये भी एक खांसी की सिरप है। बस ये उन पेशेंट्स के लिए है जिनको शुगर प्रॉब्लम है, शुगर की प्रॉब्लम है, तो ये सिरप ले सकते हैं, जिसमें कि आपको डेक्स्ट्रोमॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरमीन मेलिएट देखने को मिलेगा। तो इसको मैन्युफैक्चर करते हैं दोस्तों मैनकाइंड वाले। 100 ml की ये बॉटल है। आप इजीली मार्केट स्टोर से इसे परचेज कर सकते हैं एट द ₹95। तो जो पहली वाली सिरप है वो 158 रुपये की एमआरपी पे, जैसा बताया मैंने जेडेक्स सिरप की। तो ये जो सिरप है ये थोड़ा इससे महंगी सिरप है। तो दोस्तों जेडेक्स सिरप की एमआरपी की बात करें तो ये आपको देखने को मिलता है 158 रुपये की। और ये जो सिरप है कोडिज स्टार डीएक्स, ये आपको 95 रुपीज़ की एमआरपी पे देखने को मिलती है। तो डिफरेंस है कंपनी का। इसको मैन्युफैक्चर करते हैं डॉक्टर रेड्डी वाले, और इसको मैन्युफैक्चर करते हैं मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल्स वाले। तो मैनकाइंड के और भी कई सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, जैसे कि मैनकाइंड का आपको कॉन्डम देखने को मिलता है, और इजीली मार्केट स्टोर से इसे परचेज कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट सिरप की ओर, वीडियो में बने रहें। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो नेक्स्ट सिरप की हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों, आस्थालीन सिरप। तो खांसी के सिरप्स की जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ डिटेल्ड वाइज, ताकि आपको एक डिटेल्ड और कंप्लीट नॉलेज मिल सके खांसी के जितने भी सिरप्स आते हैं मार्केट में। तो आस्थालीन सिरप सबसे चीपेस्ट मेडिसिन है जो कि सिरप के फॉर्म में है, और ये सिर्फ 19 रुपये की एमआरपी पे देखने को मिलती है, जिसको कि मैन्युफैक्चर करते हैं सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स वाले। तो इसमें आपको सैल्बुटामॉल सल्फेट, और इसमें सल्बुटामॉल सल्फेट होता है जो कि 2 mg में होता है। और इसके जो हैं टैबलेट्स भी आती हैं जिसका नाम आस्थालीन ही होता है दोस्तों। तो अगर आपको दमा की प्रॉब्लम है, या बहुत ज़्यादा बहुत दिनों से खांसी आ रही है, तो आप इस सिरप के साथ जा सकते हैं। इसको इजीली परचेज़ करें, काफ़ी अच्छी मेडिसिन मानी जाती है ये, जो कि बहुत पुराने ज़माने से इसको यूज़ करते हैं लोग। तो दोस्तों आस्थालीन सिरप आपको 19 रुपये की एमआरपी पे देखने को मिलेगी। तो बढ़ते हैं वीडियो में नेक्स्ट सिरप की ओर।
तो दोस्तों नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं बेनाड्रिल डीआर सिरप की। तो ये भी एक खांसी की सिरप है और खांसी जैसी प्रॉब्लम्स में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो देख सकते हैं आप, किसी भी टाइप की खांसी आ रही हो और ये अल्कोहल फ्री, शुगर फ्री, और इसमें आपको मेंथोल और लेमन फ्लेवर देखने को मिलता है। तो ये ट्रस्टेड मेडिसिन है जो कि डॉक्टर्स प्रिफर कर रहे हैं 50 सालों से। तो इस सिरप को आप इजीली परचेज़ कर सकते हैं एट द ₹123 123 की एमआरपी पे आप इस मेडिसिन को परचेज़ कर सकते हैं। तो 100 ml की बॉटल है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सिरप की ओर, और वीडियो में बने रहें। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। तो नेक्स्ट मेडिसिन की हम लोग बात करने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं एल्कफ DX नाम से सिरप है, और ये 100 ml की बॉटल आपको देखने को मिल जाती है मार्केट में, जिसमें कि आपको क्लोरफेनारामीन मेलिएट, डेक्स्ट्रोमोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड जैसे कॉम्पोजिशन देखने को मिलते हैं, जो कि खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। तो ये एंटी एलर्जिक, एंटी टिशुई, एंटी टूसिव एंड ड्राई कफ, मतलब खांसी के लिए बेहतर है। और ये 120 रुपये की एमआरपी पे देखने को मिलेगी दोस्तों। तो एल्कफ DX सिरप 100 ml की एल्केम कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। तो क्लोरफेनारामीन मेलिएट इसमें 4 mg में देखने को मिलता है। तो खांसी के लिए ये बेहतर सिरप है और इजीली आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो एमआरपी प्राइस की बात करें तो इसमें आपको ये देख सकते हैं आप, और आस्थालीन जो है वो 19 रुपये की, मतलब चीपेस्ट प्राइस पे आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों सबकी एमआरपी की बात करें तो ये आपको देखने को मिलती है 123 रुपये की एमआरपी पे, जो कि बेनाड्रिल डीआर नाम से है। और एल्कफ DX जो सिरप है ये आपको 120 रुपये की एमआरपी पे देखने को मिलेगी। नेक्स्ट हम लोग बात करें कोडिस्टार DX सिरप की, तो ये 95 रुपये की एमआरपी पे देखने को मिलेगी, देख सकते हैं आप। और 158 रुपये की ये ZX सिरप। तो दोस्तों बात हो गई है अब इन सिरप्स की, और आपको कैसे लेना है ये इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, इसको ध्यानपूर्वक सुने। तो दोस्तों इन सिरप के अगर मैं डोजेस की बात करूं तो ये डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पे, पेशेंट की हालत क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप जो है, अगर आपकी एज 18 साल से ऊपर है तो ये जो सिरप्स की ढक्कन है ये देख सकते हैं आप, ये ढक्कन, तो इसको आप 10 ml है तो आप 10 to 15 ml दिन में 4 बार ले सकते हैं। तो समझ गए होंगे आप डोजेस। तो ये 1 या 2 ढक्कन आप पी सकते हैं हर 4 से 6 घंटे में। तो आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, और ऐसी ही मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद न्यू मेडिसिन। थैंक यू सो मच।